तो हम लोग करने वाले एक्सट्रीम। हाँ, आज हम लोग एक्सट्रीम करने वाले हैं। तो स्वागत है आपका इसमें और रेसिडेंट एवल में। हमने सब कुछ पार कर लिया। अब है थ्रो डाउन की बारी। इसको भी पार कर चुके हैं, पर आपके सामने एक अच्छा बहुत हम दोनों इसके गॉड बन चुके हैं। मैंने तो पीएम राइफल करी नहीं है। आ जा रे ओ शक्कर वाले राजा। मैंने फ्रीज कर भी दिया है। एडा ने फेंका और ये मर गए यार। इसी खुशी में पटाखे फोड़ दे। चलो भाई चलो, अब हम लोग चलते हैं। अरे क्या है इसमें? एमराल्ड बेचने के लिए एमराल्ड। चलो भाई। अब मैं खेलूंगा क्राउजर का। क्राउजर मुझे इससे ज्यादा खतरनाक लगता है स्लाइडर से। तो नेक्स्ट है मेरी बारी। क्राउजर द प्राइस ऑफ पावर। सेल। बाद कोई में बात कर नहीं, मैं सकते सेल हैं। कर दूंगा। मैं तो तुम लड़ूंगा क्या खेलोगे? मैं सेल्जर का खेलूंगा। मारते रहो। एक्सट्रीम का भी इतना खतरनाक है? मैं पहली बार सुन रहा हूँ। और कुछ कंबाइन करना और कुछ। Oh shit. Goal. मर गया। मर गया। यस, आखिरकार मार ही गया। भाई ये ज्यादा खतरनाक है उससे। सैडलर से? हाँ नहीं। सब क्राउज देखा नहीं, वो एक बार में मर जाता है। ये कितने घंटे लगाता है मरने में। अरे इसका सुरक्षा कवच है, इसलिए अपना पंख यूज करता है वो। तो अब आखिरी चीज है सेल्जर। हाँ सेल्जर। 3 मिनट की सी वीडियो हुआ। इसको तो हम कितने मिनट, इसको अगर हम इजी मोड में मारेंगे टाइप राइटर भेजूंगा। पागल हूँ मैं। अब अपन खरीदने वाला है भाई। अरे भाई ओ शिट भाई। अरे तेरा हो गया रहता हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं। कुछ नहीं मिल रहा। 7,000 के 7,000 है। चलो भाई करते हैं कुछ। भाई अरे 5,000 का हो गया। मुझे तो ये खरीदना था। अरे चलो यार हटाओ। 1 मिनट। और वो कब चला गया? ये रही मैग्नम की मैं खरीद लेता। वैसे हम यूज नहीं बस करते तो भी, लेकिन फालतू। यूज कर लिए तो नहीं तो नहीं सेल कर पाए। दूं फिर? नहीं, टीएमपी से मारेंगे तो कितने घंटे लगेंगे क्राउजर को। मरेगा ही नहीं वो। क्राउजर ही तो टीएमपी से मारता है। इसको रॉकेट लॉन्चर से मारता हूँ। एक बार में मर जाएगा।
मर जाएगी मतलब। तो कौन चिकागो टाइपराइटर। वो नागिन डांस कर रही है क्या? देखो ना। चलो भाई इन्फिनिटी लॉन्चर। नहीं। उश। अरे यार तो चिकागो टाइपराइटर से ही मारना। ठीक है, चिकागो से ही मारता हूँ। अपन चिकागो से ही मारने वाला है। कितना क्राउच करे बेचारा। अरे यार मर गई चिल गुर्रा के। अगर तेरा हो गया रे तो हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं। कितना चिल्लाएगी भाई, एक बार चिल्ला दी ना और कितना चिल्लाएगी हैं। एक ठो एमो सिर्फ मिली। क्या हम लोग U3 खेले? नहीं।